कल तो ओपीडी में एक लेडी आई और कहने लगी कि मुझे सूखी खांसी होती है और जरा से हिलने डुलने पर सर में दर्द होने लगता है और प्यास तो इतनी लगती है जैसे पूरा समुंदर पी जाऊं, लेकिन ठंडे पानी की प्यास लगती है। और साथ में जैसे ही सोने लग जाती हूँ तो सारा दर्द गायब हो जाता है। सीम्स लाइक ब्रायोनिया, राइट? लेकिन क्या हो अगर पेशेंट ऐसा कहे कि उन्हें रात के 4 बजे सारा दर्द वापस आ जाता है और उन्हें खांसते खांसते बैठना पड़ता है। दैट चेंज इज द रेमेडी, राइट? लेकिन ऐसा नहीं था, इसीलिए मैंने पेशेंट को ब्रायोनिया दी। आप क्या देते मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।